नमस्कार दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं आज हम बुलेट 350 में रियर टायर डाल रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले इसका जो एक्सर बोल्ट है 24 नंबर का, ये हमें यहाँ से खोलना होगा। उसके बाद आप देख रहे हैं इधर पेचकस डालकर एक्सल को कुछ इस प्रकार से बाहर खींचेंगे। उसके बाद टायर को थोड़ा हिला डुला कर, अगर टायर थोड़ा हार्ड बाहर निकले तो इसके डिस्क पैड जो हैं उनको थोड़ा पीछा करके डिस्क असेंबली ऐसे बाहर निकालेंगे। उसके बाद थोड़ा हिला डुला कर इसकी लिए थोड़ा बाइक हमें तिरछी भी करनी पड़ेगी। और जैसे आप देख रहे हैं टायर बिल्कुल पूरी बीच से पूरी तरीके से घिस चुका है। अब हम इसमें नया अपोलो 120/80/12 सेक्शन का टायर डालेंगे। तो डालने के बाद कैसा रिस्पॉन्स देखता है आपको भी चेक कराते हैं।